أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل كفى بالله بيني وبينكم شهيدا يعلم ما في السماوات والأرض والذين آمنوا بالباطل وكفروا بالله أولئك هم الخاسرون. ويستعجلونك بالعذاب ولولا أجل مسمى لجاءهم العذاب وليأتينهم بغتة وهم لا يشعرون. يستعجلونك بالعذاب وإن جهنم لمحيطة بالكافرين. يوم يغشاهم العذاب من فوقهم ومن تحت أرجلهم ويقول ذوقوا ما كنتم تعملون. يا عبادي الذين آمنوا إن أرضي واسعة فإياي فاعبدون. كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون. والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنبوئنهم من الجنة غرفا تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها نعم أجر العاملين. الذين صبروا وعلى ربهم يتوكلون. وكأي من دابة لا تحمل رزقها الله يرزقها وإياكم وهو السميع العليم. ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض وسخر الشمس والقمر ليقولن الله فأنى يؤفكون. الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر له إن الله بكل شيء عليم. گزشتہ سبق میں بات کھل کر سامنے آئی. اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید اور نماز کی طرف خاص طور پر توجہ دلائی ہے. فرمایا ہے کہ انہیں سب چیزوں کا سب سے زیادہ واسطے ذریعہ یعنی دعوت کام میں قرآن مجید ہے اور نماز ہے. قرآن مجید تو یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جو بہتر طریقہ ہوتا ہے دوسرے کو سمجھانے کا اور اس کو حق بات دکھانے کا وہ اللہ نے اس کو وہ طریقہ اختیار کیا ہے. ایسی زبان ایسی تعبیر ایسی عبارت اور ایسا انداز اور اسلوب کہ یہ سب حیران ہے اس کے سامنے. یہ اسے دعویٰ نہیں ہے بلکہ یہ قرآن مجید سننے کے لیے تیار نہیں ہے. یہ جانتے ہیں کہ اس کو برداشت نہیں کر سکتے. اتنی اس کے اندر بلاغت ہے اور تاثیر ہے. اور چونکہ ان کو میں اپنی شاعری میں بہت انہوں نے کمال اختیار کر لیا تھا اور اپنی شاعری کے ذریعے سے ان لوگوں پر اثر ڈالتے تھے. یعنی اتنا اثر پڑتا تھا جو تاریخ سے واقف ہو جانتے ہیں کہ وہ ایک متعدد واقعات ہیں کہ برداشت نہیں کر سکے. وہ صحابی ہیں کہ ان کے یہاں شاعر گیا اور اس نے اس لیے گیا کہ خاطر ہوگی پھر ملے گا. اس لیے وہ لوگ شاعروں کو خوش رکھنا چاہتے تھے تاکہ وہ برائی نہ کریں. اس لیے کہ وہ اپنی شاعری کے ذریعے برائی کر دیں گے آدمی ذلیل ہو جائے گا. تو کل اتنی بات تھی کہ وہ وہاں کہیں جا رہے تھے کام کے لیے تو انہوں نے گھر والوں سے کہا یہ آ گیا ہے بھائی اس کی خاطر کرنا اس کا خیال رکھنا بڑا شاعر ہے ہم بڑا کام ہے اس وجہ سے ہمیں جانا پڑ رہا ہے خیال رکھنا. تو چلے گئے. یہ بات بھی اس شاعر کو برداشت نہیں ہوئی اور اس کے جو اس کے صحابی کے جو عزت تھے اس موقع اچھا سمجھا اور اس سے کہا کہ آپ اسے چلے گئے کام سے وہاں آپ اکیلے رہیں گے کیا آئیے ہمارے یہاں آ جائیے ہمارے یہاں سب ہیں سب آپ کی قدر کرنے والے ہیں بلا لیے. اور وہ اس پر بھی اتنا اثر پڑا کہ اس نے جو طنز کیا وہ شعر ہے کہ
उसमें मतलब ये है कि तुम्हें अखलाक और उससे इंसानियत से क्या ताल्लुक, तुम तो खाने पीने के चक्कर में रहते हो और अखलाक छोड़ दो, वो तुम्हारे बस की चीज नहीं। ये बेचारे उनके लिए बहुत गोया जिल्लतकुन बात थी। उन्होंने हजरत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से जाके शिकायत की कि देखिए इसने हमारी ऐसी ऐसी हजूर की कि हम मुंह दिखाने का भी आप नहीं मालूम होते। और हजरत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बोले ज़हीन बहुत और बहुत काबिल आदमी भी थे। हजरत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बलागत को और अदब को और कलाम इंसानी को कलाम ये खूब समझते थे। तो उन्होंने सोचा कि हम फैसला करेंगे तो सकता है ये समझा जाए। ये सोचा होगा कि ये अपनी ताकत के जोर से उन्होंने ये फैसला किया। उन्होंने को बुलाया और कहा कि ये शेर है, अब बताओ इस शेर से के मुताले तुम्हें क्या राय है। तो उन्होंने कहा कि हजो नहीं की है कतल लहू, उनको मार दिया है, उनको जिंदगी के काबिल नहीं रखा उनको। इसी तरह कुछ लोग थे, वो शायर खड़ा था सड़क के ऊपर बातें कर रहा था किसी से, तो एक कबीले के आदमी थे, उनका लड़का गुजरा अपनी सवारी पर और गुजर के वो ऐसा गुजरा कि वो छूता हुआ निकल गया। और ये कौन है, कौन है, कोई कौन पर पत्थर भी नहीं, वो कहीं फरा का लड़का है। अच्छा, बस फिर उनकी जो हजो की है तो उन लोगों को जो मालूम है तो उनका फौरन छोड़ो, बगदाद वहाँ आए हुए थे बसरे अपने कारोबार, छोड़ो इसको यहाँ ठहर ही नहीं सकते, फौरन वहाँ से भागे। वो लोग वहाँ सफर करके आ गए अपने वतन, वो उनको नजद में एक जगह का उनका वतन था। वहाँ जो पहुँचे तो मालूम ये शेर पहले पहुँच चुका है, वहाँ उस शेर को लोग गुनगुना रहे थे, वहाँ भी अपनी इज्जत नहीं बचा सके। और वाकया थे एक नहीं, अरब बहुत मुतासर होते थे उस कलाम से जिसके अंदर बलागत हो, जो मुअसर हो। और चूंकि दो चीज़ें अरबों में बहुत थी, एक शजाअत का तस्करा और दूसरा सखावत, ये दो सिफतें उनके यहाँ नहायत गैर मामूली थी। और जिसमें ये सिफतें न हो तो फिर उसको कमतर समझते थे। इसीलिए लोग झूठे भी अपने अपने सफात झूठे भी बयान करते थे अपनी सखावत के और अपनी शजाअत के। सखावत शजाअत दो दो उनके यहाँ ऐसे अमल थे कि जिससे इंसान मुअज़्ज़ज़ होता था, इंसान जलील होता था। ये जाहिलियत की बातें हम कर रहे हैं, इस्लाम आया तो इसी माहौल में आया था। तो अल्लाह ताला ने ऐसा कलाम उतारा कि वो सब दहशतज़दा हो गए। क्या है, इन सोच नहीं सकते थे कि इतना इतना कलाम इतना मुआसिर हो सकता है। और वो कलाम सिर्फ यही नहीं ताबीर के लिहाज से मुआसिर है कुरान मजीद, बल्कि उसमें इंसान की ज़िंदगी और उसकी नफ्सियात अंदर की जो अंदर के जो एहसास हैं और जो सोच है उस पर असर डालता है। उसका अंदाज जो है कलाम का वो ऐसा है कि अंदर की सोच पर असर डालता है कि इंसान सुनकर खुद बेकाबू हो जाए और वो कहे कि यानी उसका इनकार न कर सके और वो बिल्कुल सामने गिर जाए। इसीलिए वो लोग तरह तरह की तावीलें करते थे कि कलाम ऐसा है, कलाम ऐसा है, लेकिन तय नहीं कर पाते थे इस कलाम को हम क्या कहें, इसको हम जादू कहें, इसको हम क्या कहें, इसको कि ये शायरी कहें, तो बनता नहीं है, ये कोई चीज़ फिट नहीं होती। ये सबसे ऊंचा मौसे कलाम है, इतना तो जाहिर तौर पर नज़र आ रहा था, लोग देख रहे थे। तो अल्लाह ताला हवाला देता है कि हमने वही उतारा, इसके बाद भी अगर इस इलाके ईमान नहीं लाते और बात को नहीं मानते तो क्या मतलब है इसका। जब ये मामूली कलाम से मुतासिर हो जाते हैं, शायरी से मुतासिर होते हैं, तो इस कलाम के सामने ये मुतासिर होते हैं, ये मुतासिर खूब होते हैं, ये खूब समझते हैं अपने इबादत में है,
खूब समझते हैं कि ये कलाम जो है ये इंसानी कलाम नहीं है, लेकिन ये जिसमें इस्लाम नहीं ला रहे हैं। तो एक तो कुरान मजीद है कि ये बेहतरीन जरिया है असर डालने का, दीनी असर डालने का बेहतरीन जरिया है, और दूसरे इंसान के अमल है, उसके अच्छे अमाल है। अच्छे अमाल में ज़्यादा नमाज का जिक्र फरमाया, और नमाज जो है वो दूसरा असर अंदाज अमल है। जो देखता है कि शख्स नमाज पढ़ा, अल्लाह के सामने झुक रहा है, दुआएं मांग रहा है और खड़ा है अदब के साथ, तो मुतासिर बगैर नहीं रहता। तो ये आज से होता है, आज भी होता है ये कि जिसको लोग देखते हैं कि वो मुखलिस है और अपने अच्छे अंदाज और अच्छे अमल करता है, तो लोग उससे मुतकिद हो जाते हैं, समझते हैं कि बुजुर्ग दुआ उसे दुआ कराता है और वो अमल कराता है। तो ये दो चीज़ें खास तौर बताई गई थी। उसके बाद फरमाया उतलमा हुई एक मेरी किताब वक़्त सारा, तो इसलिए आप ऐसा कीजिए कि अपना तरीक़ा ये रखिए कि कुरान वही की तिलावत, इनको कुरान वही जितना आप सुना सकें उतना कुरान भी सुनाइए, ये बेहतरीन असर डालने वाली चीज़ है। तो आप पर अल्लाह ताला ने बता रहा है अपने गैब से, वो अकीम सलाह, और दूसरे ये कि नमाज कायम कीजिए, नमाज नमाज की आका वो बनाइए माहौल और नमाज का, और लोग नमाज पढ़ें। इन सलाह था तना अनिल फाशाए वल मुनकर, नमाज जो है वो रोकती है बुरी बातों से, बुरे अखलाक से रोकती है। तो उसको जो देखेगा वो मुतासर होगा, अगर वो नकल करता है तो जाहिर है उसकी सलाह होगी, वरना तो जादुल अहल किताब इल्ला बिल्लती ही अहसन बेहतर हो सकता है, वो उसलूब इख्तियार करना चाहिए। इल्ला लजीन ज़लमु मिन्हुम, सिवाय वो लोगों के जिन्होंने जो वाकई बदखा हैं, जो बुरे जो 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 जुल पर और बदअमली पर तुले हुए हैं उनको तो नहीं है। जो बाका तुमको नुकसान पहुंचा रहे हैं, तुम्हारे साथ बुरे तरीके से पेश आ रहे हैं, तो उनके लिए तो यह है कि तुम वैसे ही जवाब दे सकते हो, उसी तरह का सख्त जवाब दे सकते हो और सख्त तरीक़ा इख्तियार कर सकते हो, वरना आम लिहाज से आम तौर पर तुम्हें सख्त तरीक़ा नहीं इख्तियार करना है, तुमको संजीदा और अच्छा माकूल तरीक़े इल्लल्लज़ीना, सिर्फ उन लोगों को मुस्तस्ना किया जाता है, वरना बात दावत की जो बात करोगे तुम और उनसे इस्लाम को पेश करोगे तो उसका तरीका अच्छा अखलाक वाला होना चाहिए, सिवाय उन लोगों के कि जो वाकई जुल्म कर रहे हैं और जाति पर कायम हो गए हैं। वो कुल अमन्ना बिल्लज़ी उज़रा इलैकुम, और ये दलील उनको वो इलाहुना वाहिद सिवाय, और ख़ास तौर पर तुम ये दलील दो, कहो देखो ईमान के मामले में तो हम दोनों बहुत एक दूसरे से शरीक हैं, हम जो ईमान लाए हैं तुम भी जो ईमान लाए हो अल्लाह पर लाए हो और अल्लाह की किताब पर ईमान आने वाले दीनों पर लाए हो, इसमें हम दोनों शरीक हैं। यानी अहल किताब जो इंजील और तौरात के भी कायल हैं और अपने मजहब को उसका ताबे बनाते हैं, और जो अहल कुरान और जो कुरान मजीद के मानने वाले हैं वो भी उसी उसी उस जुमरे में आते हैं। तो इनसे खाली नुस्ते की बात कहो, देखो हम दोनों एक ही दायरे के हैं, तुम भी आसमानी किताबों को मानते हो, हम भी आसमानी किताबों को मानते हैं, तुम भी अल्लाह खुदा वाहिद को मानते हो, हम भी खुदा वाहिद को मानते हैं, या हम दोनों इतने शरीक हैं आपस में, तो अभी हमें तुम्हारा टकराव क्यों है। यह किताब इसलिए कि इस्लाम जो आया है तो उसको एक तो ये जाहिली अरबों से सबका था, असल सबका तो इनसे था, लेकिन मदीना मरवा में जो अहले किताब थे और वो शरारत और बरहमदा थे, ताकि उन्होंने अहल मक्का से कहलवाया कि तुम ज़्यादा सही दीन पे हो, हम और
इनका इनका दीन उससे ख़राब है। तो खुद कुरान का ये कैसे कह सकते हो, ये तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई कि तुम कुफ्र को कह रहे हो, कुफ्र को और शिर्क को कह रहे हो ये बेहतर है, और अहले किताब हम लोग किताबों का आसमानी किताबों को मानते हो, अंबियों को मानते हो और तौहीद उनको मानते हो, फिर भी कह रहे हो कि नहीं तौहीद जो है बुरी चीज़ है और ये शिर्क जो है अच्छी चीज़ है, कह रहे ये तुम्हारी जाति की बात है। तो फरमाया कि इनसे कहो ये नुकता इनके सामने रखो कि अहले किताब क्या है, अहले किताब में और कुरान के मानने वालों में कोई बहुत बड़ी फर्क नहीं है, ये दोनों एक ही चीज़ है। वो नहन लगो मुस्लिम इलाना इलाकुम वाहिद, हमारा खुदा और तुम्हारा खुदा एक ही है, हम एक ही खुदा को मानते हैं। वो नहन लगो मुस्लिम और ईमान ही नहीं रखते, बल्कि हम ताबे हैं इस्लाम के मानने वाले, अपने हवाले कर देना और हम लोग मुस्लिम और अपने को ताबे किए हुए इन मानते हैं कि हमें कुरान और तौरात वगैरह पर अमल करना चाहिए। वो कदार अंदर ना है लेकर किताब वल्लदी ना आता है नाम किताब यू बिन भी वो मैं ना वाला है मैं यू बिन भी। फरमाया कि वो कदार अंदर ना है लेकर किताब, और इसी तरह हमने ये किताब नाजिल की कुरान मजीद हमने नाजिल किया, इसी तरह के उसमें भी इन लोगों के रियायत है और है भी येगा। फरमाया कि तुम्हें तुम्हारे दुश्मन ये कुफार हैं और तुम सबसे भी रवैया ऐसा करने वाले जो अब तक ईसाई कहते हैं, इसलिए कि वो लोग बहरहाल वो मुखालिफत के बावजूद ये नहीं कह सकते थे कि ये शिर्क बेहतर है, लेकिन कहा उन्होंने। तो फरमाया करें अल्लज़ीन आतैनाहुम अल-किताब यूमिनून बिही, जिनको हमने किताब दी है तौरात इंजील जिन पर नाज़िल की वो यूमिनून बिही वो इस पर ईमान लाए। और इसमें बज़ाहिर मालूम होता है कि इस किताब से मुराद यहाँ पर कुरान मजीद ही है कि हमने कुरान मजीद नाज़िल किया इन लोगों पर, इन लोगों के लिए नाज़िल किया और ये लोग इनमें से ऐसे लोग हैं जो उसको मानते हैं ईमान रखते हैं, यानी कुरान मजीद को की फजीलत को मानते हैं और कुरान मजीद की अज़मत को ये मानते हैं। इनमें हैं ऐसे लोग, ये नहीं इनकार चाहे जितना करें लेकिन अंदर से ये कुरान मजीद को मानते हैं कि ये अजीम किताब है, ये बहुत मुफीद अहम किताब है। तो अंदर से ये कुरान मजीद का अकीदा रखते हैं, कुरान मजीद की बरतरी का अकीदा रखते हैं। और ये अगर गौर करें और इंसाफ से काम लें तो तनहा ये बात काफ़ी है, कुरान मजीद को अगर मानते हैं तो फिर इस्लाम को मानना चाहिए। तो फल्लदीन आतैनाहुम अल-किताब यूमिनून बिही, जिनको हमने ये किताब अता की है वो उस पर ईमान रखते हैं अंदर से। वो मैं नहा यूमिन बिही, इनमें ऐसे लोग भी हैं कि जो पूरा ईमान रखते हैं इस पर और अंदर से मानते हैं उसको। वहाँ यह आया देना इल्ल काफिरून, और जो लोग नहीं मानते वो लोग हैं जो अक्सर इनकार कर रहे हैं, तो वही हैं जो वाकई कुफ्र को इख्तियार कर लिया है, यानी अल्लाह को नहीं मानते, वो अंदर से जिद है उनमें। फिर वो है जो कुरान मजीद का पढ़ने के बावजूद और देखने के बावजूद भी इसका इनकार करते हैं। वमा कुंत तत्लू मिन क़ब्ली मिन किताबिन वला तख़ुत्तुहु बियमीनिका इज़न लर्तबल मुब्तिलून। और एक बहुत बड़ी इसमें दलील ये भी है, इस बात की सबूत ये है कि आप चूँकि इससे पहले आपने कोई तालीम नहीं हासिल की, लिखना नहीं जानते, पढ़ना नहीं जानते, आप पर ही किताब नाजिल हुई इतनी बली इतनी मौसी किताब कि जिस पर जिसके सामने ये हैरान हैं और उसकी तावील नहीं कर पा रहे हैं कि ये इसको हम क्या कहें, वो किस पर नाजिल हुई है, ऐसे शख्स पर नाजिल हुई है जो न लिखता है न पढ़ता है। तो साफ मानना चाहिए कि बिल्कुल गैब की चीज़ है और आसमानी चीज़ है कि जब ये लिख नहीं सकते पढ़ नहीं सकते तो इतनी ऊंची इतना ऊंचा कलाम इतनी ऊंची किताब ये कैसे कैसे ला सकते। ये तो इनका उम्मी होना
ये भी बहुत बड़ी दलील है कि यूमी होते हुए ऐसे अकबर ये किताब लेके आए। तो कम से कम इस बात को समझना चाहिए, वहाँ ये हेलो आयत ना इल्ल काफिरून, इसीलिए हमारी आयतों के इनकार वही लोग करते हैं जो काफिर हैं, यानी जो अल्लाह के उनके खिलाफ हैं। वहाँ कौन तो कबल ही किताब, इससे पहले आप कोई किताब नहीं लिखते थे, बता तो खुद तो हुए अमीन का अपने कलम से कुछ नहीं, अपने हाथ से कुछ नहीं लिखते थे। इधर लड़ता वालों अगर ऐसा होता कि आप पहले लिखे होते, कलम इस्तेमाल करने वाले होते या बाकायदा किताब लिखने वाले होते, तो कहा जाता भाई ये अंदर से बहुत फाजिल आदमी है, ये अपनी फजीलत और अपने इल्म और जो अदब सीखा है ये उसके असर से ये किताब तैयार की। ये भी नहीं कहा जा सकता कि ये किताब इनकी तैयार करता है या इनकी तालीफ करता है। इतने लड़ता पर मतलब अगर ऐसा होता कि आप पढ़े लिखे होते कुछ भी, तो ये बातिल परस्त लोग जो हैं ये उस बुनियाद पर शोर आ जाते और दलील बनाते। बल हुआ आया तुम बजरातुल फी सदूरिल लदीन उतुल इल्म, फरमाया कि किताब ये बड़ी इसमें बड़ी निशानियां हैं, ये किताब नहीं है बल्कि इसमें बहुत निशानियां हैं खुली हुई जो उन लोगों के सीनों में भी पाई जाती हैं, ये जिनको इल्म हासिल है, जिनको इल्म दिया गया है, यहाँ इल्म वो इल्म है जो दीनी इल्म है, यानी तौरात का और इंजील का और अध्ययन साबिका का और तौहीद और जो अकीदे का इल्म है, ये इल्म जिनको दिया गया है, यानी जो लोग ईसाई हैं या यहूदी हैं या उन किताबों में मानने वाले हैं, उस तरह के अकीदे को मानने वाले हैं, तो उनके सीनों में ये बात है, सीनों में ये खुली हुई निशानियाँ मौजूद हैं जो कुरान मजीद के मुताबिक कहा जा रहा है और जो नमाज के मुताबिक कहा जा रहा है और हुजूर सल्लम के मुताबिक जो कहा जा रहा है, ये सारी चीज़ें खुद इनके सीनों में, यानी खुद ये सोचते हैं इन बातों को अंदर से, इनके दिलों में ये ख्याल आता है कि भाई बातें तो ऐसी हैं, ये तो इनकार करना इनका मुश्किल है, लेकिन अकीदे की जो उनका धांधली है, अकीदे में ये होता है कि आदमी चाहे अंदर से मुतमिन न हो तो भी वो अपने सबक अकीदे में कायम रहता है। उसमें देखा ये गया है कि इंसान जिसको सबको जो करते देखता है उसको इख्तियार कर लेता है, चाहे उसको उसका दिल मानता हो या ना मानता हो, कल से वो मुतमिन हो या ना हो, लेकिन वो अपने माहौल का जो दीन है उसको इख्तियार कर लेता है, अपने माहौल के जो अकीदा है उसको इख्तियार कर लेता है, ये एक मिजाज इंसानों का है। तो ये भी इसीलिए इनके इनकार करने की कोई दलील नहीं, इन जो दलीलें दी गई हैं इस्लाम की फौकियत की और तौहीद की, तो वो ऐसी हैं कि उसके बाद ये इस्लाम से इनकार नहीं कर सकते। लेकिन मुझे एक कैफियत होती है कि अंदर से तो मुतमईन अंदर से उसको मानते हैं, लेकिन उसको एतराफ़ नहीं करते और उसको तस्लीम नहीं करते, उसमें ऐब निकालने की कोशिश करते हैं और इनकार करते हैं, वरना अंदर से वो कैफियत होती है। फरमाया कि ये निशानियां हैं खुली हुई जो उन लोगों के सीनों में हैं, मौजूद हैं, कि जिनको इल्म मिला है, जिनको इल्म मिला है, जो साबिक अध्ययन से वाकिफ़ हैं, जो तौरात तो इंजील से वाकिफ़ हैं और जो दूसरा जो दीनी हकीकतों से, यहाँ इल्म के अंदर पूरा दीन भी आ गया, तो जो उस इल्म से वाकिफ़ हैं, इल्म अध्ययन से, तो वो उनके सीनों में इसकी खुले दलाइल मौजूद है। इसके बाद हक क्या होगा, ये तो खुला हक है, इसे कुरान मजीद जो बता रहा है, कुरान मजीद जो हम देख रहे हैं, हम नमाजों से को देख रहे हैं, ये लोग जिस तरह इबादत करते हैं और ये कुरान मजीद में जो बातें कही जा रही हैं, कैसे इनकार कर सकते हैं, दिलों में अंदर उसको मानते हैं लेकिन जबान से नहीं कहते। वहाँ जो है आया था ना इल्ला ज़ालिमून,
लिहाजा हम हमारी इन निशानियों का इनकार वही लोग करते हैं जो जालिम हैं, जो बदरा हैं, जिन्होंने बदराही बाकायदा इख्तियार कर ली है, हालांकि दिल मुतमईन नहीं। वो काबिल होला उन्हें आया तो मेरा भी अब ये कहते हैं कि और दूसरी निशानियाँ मौजूदे के नींद पर नाजिल किए गए और आप कहते हैं कि और अम्बिया पर मौजूदे नाजिल हुए, इल्म साबित मालूम होता है, इंजील और तौरात से मालूम होता है कि उन लोगों पर मौजूदे आए हैं, तो आप कुछ मौजूदे क्यों नहीं लाते, कुछ आया कुछ निशानियाँ क्यों नहीं लाते, तो आपने से कह दिए कि वो सब निशानियाँ सब अल्लाह के यहाँ हैं, इसको तो मानोगे तो निशानियाँ सब अल्लाह ताला के यहाँ से आती हैं, अल्लाह के यहाँ हैं, हम पर हमें उस पर कोई अख्तियार नहीं है, हमको तो सिर्फ आप लोगों को मुतला करने और खतरा से डराने को कहा गया है, हमारे दिल में सिर्फ इतना काम है कि इन नमा आना नज़ीर मुबीन, हम सिर्फ इन नमा से ताकीद है, सिर्फ हमारा काम क्या है कि हम खुले तौर पर डरा दें आप लोगों को, हम नज़ीर बन जाएं, बता दें कि आप लोग बहुत ख़तरे में हैं, आप लोग बहुत ख़तरे में हैं, हम इससे डरा दें, हमारा काम इतना ही है, आप माने न माने, आप अपने को बर्बाद कर लें या कुछ करें, यह आपका काम है, हमें निशानियाँ मुझे लाने की ज़रूरत नहीं, और मौजूद और क्या हो सकते हैं, जो कुरान मजीद मौजूद है, नमाज है, वो खुद मौजूद है, ये मौजूद से कम नहीं, तो हम तो सिर्फ नज़ीर मुबीन हैं, अब अलम यकफ़ीहिम अन्ना अंज़लना अलैकल किताब युतला अलैहिम, क्या ये काफ़ी नहीं है, ये काफ़ी नहीं है कि कुरान मजीद आपके तुम्हारे सामने है, सिवा और क्या मौजूद होगा, कि अवलम यकफ़ीहिम, क्या इनके लिए काफ़ी नहीं है समझने के लिए, मानने के लिए कि अन्ना अंज़लना अलैकल किताब, हमने आप पर यह किताब नाजिल की, पढ़े लिखे पर नाजिल करते तो आप कहते कि वो साजिश साजिश, ये ऐसे पर नाजिल की कि जो बेचारा लिख नहीं सकता, एक सतर नहीं लिख सकता, इसके बाद भी तुम इसको नहीं मानते, और ऐसी किताब के इसके सामने हैरान हो तुम, कि ऐसी दलील और ऐसी ताबीर सोची भी नहीं थी जो इसमें है, उसके बाद भी तुम नहीं मानते, तो ऐसा मौजूदा और क्या हो सकता है, इन नबी दालिकमिन, यह इसमें हकीकत में फरान वही अल्लाह ने जो नाजिल किया और ये बातें जो फरमाई, इसमें अल्लाह ताला की रहमत भी है और याद दहानी भी है और उन लोगों के लिए जो ईमान रखते हैं, यानी इसमें रहमत भी है, यानी इसको मानोगे तो अल्लाह ताला की रहमत नाजिल होगी, नहीं मानोगे तो अल्लाह के रहमत से महरूम हो जाओगे, और दूसरे ये कि दिख रहा है जफ़ाउन यूमिनून, और जो यालमारीबादीनाबातरून, फरमाया कि मंदिर ये कह दिए कि अल्लाह ताला निगरा है, शहीद है, हमारे तुम्हारे दरमियान में देख रहा है कि तुम क्या कर रहे हो, हम क्या कर रहे हैं, वह आसमान ज़मीन के सारे हकायक जानता है, और लेकिन और जो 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 ईमान लाए हैं गलत बातों पर और उन्होंने अल्लाह का इनकार किया है, वो लोग नाकाम, वो लोग खसारे में रहेंगे और नुकसान में रहेंगे।